थार महिंद्रा VR6 मेरे पास आया है। गाड़ी का 50,000 चला है। इसका हम स्पार्क प्लग आज चेंज करने वाला है कि हम किस वजह से चेंज। गाड़ी में हल्की हल्की मिसिंग थी, चेक इंजन बत्ती आ रही थी, गाड़ी पिकअप में प्रॉब्लम था, इसके वजह से स्पार्क प्लग इसका चेंज करेंगे। स्पार्क प्लग इसका गैप इसका ज़्यादा था कि घस गया है, इसका पॉइंट घस गया है स्पार्क प्लग का। इसीलिए देखिए जेन्युइन पार्ट महिंद्रा के हम यूज करते हैं इसमें। इसका प्राइस है 1 प्लग का 513 रुपये।